Hyundai i20 ये गाड़ी में इशू है। इसका जो एसी डायरेक्शन फ्लैप है, जैसे मैं मूड चेंज करूँगा बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है एक्चुएटर में। ये देखिए, इसका जो एसी डायरेक्शन एक्चुएटर है, एक्चुएटर फुल जैम हो चुका है, जिसके कारण नॉइज़ आ रहा है। अभी मोटर का एक गियर का नॉइज़ है, अभी इसको खोल के सही से देखेंगे क्या प्रॉब्लम आ रहा है इसमें। जो हीटिंग कूलिंग मोड स्विच है, इसमें भी नॉइज़ आ रहा है, देखिए। बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है। इसको भी करेक्शन करना है, लुब्रिकेशन करेंगे तो हो जाएगा। देखिए, मैं डायरेक्शन मोड चेंज करता हूँ, कोई नॉइज़ नहीं है। देखिए, प्रॉपर एक्चुएटर फ्लैप प्रॉपरली काम कर रहे हैं। स्मूथली काम कर रहे हैं, ओके है। हीटिंग कूलिंग वाला भी चेक करता हूँ। देखिए, फ्लैप ओके, अभी काम कर रहा है पूरा। ऐसे अगर एक्चुएटर में नॉइज आता है तो ऐसे करेक्शन कर सकते हैं आप लोग। इसके लिए लुब्रिकेशन का ज़रूरत होता है, नहीं तो ग्रीस करने से एक्चुएटर में नॉइज चला जाता है। अभी बिल्कुल कोई नॉइज नहीं है।